खांसी दूर करने के लिए आजमाएं ये घरेलू नुस्खे। फर्स्ट, 1 कप पानी में 1 टुकड़ा अदरक, काली मिर्च और दालचीनी मिला के उबालें, फिर गुनगुना होने पर शहद मिलाकर पिएं। सेकंड, सरसों के तेल में 4 से 5 कली लहसुन की डाल के गर्म होने के बाद इसे मालिश करें रात को सोते समय पैरों और छाती से। तीसरा, लहसुन की 3-4 कली और 1 चम्मच हल्दी दूध में डाल के उबाल लें, रात को सोते समय पिएं।